अस्सलाम वालेकुम जी। जैसा कि लास्ट वीडियो में था कि वायरस म्यूटेट कर गया है हमारे जिस्म में, यानी हमारे जिस्म में आके वो स्ट्रॉन्ग हो गया है और हमारे जिस्म को उसने वीक कर दिया है। तो आज की वीडियो में सिर्फ मैं आपको मेडिसिन्स बताऊंगा कि कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं जिससे अगर इस्तेमाल कर लें तो इंशाल्लाह हम बच सकते हैं। और बचने से ज़्यादा ये कि अगर हो गया है घर में, तो अगर पेशेंट्स हैं वो कौन सी होम्योपैथिक दवाई इस्तेमाल करें या कौन सी टोटके इस्तेमाल करें जिससे वो बेहतर हो जाएंगे। मैंने लास्ट टाइम भी बहुत से पेशेंट्स इससे ठीक किए हैं। डॉक्टर नदीम सरवर मेरा नाम, और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, डॉक्टर नदीम सरवर के नाम से है। आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कोई जो पेशेंट्स हैं उनके साथ शेयर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले तो आप अपना ख्याल रखें। हर बंदा अगर अपना ख्याल रखना शुरू कर देगा और अपने इर्द गिर्द के, अपने बच्चों का, अपने बुज़ुर्गों का, तो ये वायरस इंशाल्लाह नहीं फैलेगा। क्या तरीक़ेकार है कि मास्क का इस्तेमाल करें। मास्क अच्छी जगह से सील्ड मास्क अब बाहर से इंपोर्ट भी होने शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान में भी बहुत सी अच्छी कंपनीज बना रही हैं, वो इस्तेमाल करें। जब लोगों के करीब जाएं तब ज़्यादा मास्क इस्तेमाल करें। जब आप अकेले हैं तब इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, हैंड सैनिटाइज़र। हैंड सैनिटाइज़र पिछले 6 महीने पहले बहुत एक्सपेंसिव हो गया था, उसके बाद 2 महीने पहले बिल्कुल नीचे फिर दोबारा चला गया और अब हमारे लोगों ने फिर दोबारा एक्सपेंसिव कर दिया है। एनीवे, इस्तेमाल तो करना पड़ेगा, तो हैंड सैनिटाइज़र ज़रूर इस्तेमाल करें। जब भी आप किसी चीज़ को हाथ लगाते हैं या किसी के साथ सलाम लेते हैं, सबसे बेहतर तो ये है कि ये वाला स्टाइल अपनाएं, अर्तुगरुल स्टाइल। तो इस पे भी काफ़ी बहस हुई पिछली वीडियो में। इसके बाद 2 चीज़ें ये हो गई, अगर आप किसी बाहर जगह गए हैं और घर आए हैं तो आप फ़ौरन कोशिश करें कि 2 या 3 गिलास नीम गर्म पानी पी लें, उससे भी कम चांसेस हैं होने के ये वायरस। दूसरा, स्टीम का इस्तेमाल करें। स्टीम लें आप। उसमें आप अगर घर में स्टीमर नहीं है तो आप पानी को गर्म कर लें। पानी गर्म करके ऊपर टॉवल रख लें, यहाँ रख लें पानी, और उससे वो स्टीम लें जो अंदर जाए लंग्स में। मुंह के रास्ते सांस लें, नाक से बाहर निकालें, नाक के रास्ते सांस लें, मुंह से बाहर निकालें। बारी बारी करें इस तरह, उससे भी इंशाल्लाह फ़र्क पड़ता है, यानी चांसेस कम हो जाते हैं। और जिन पेशेंट्स को ये हो चुका है, अगर तो वो कोई सिम्टम्स नहीं आए तो कोई मसला नहीं है, उनको कोई मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं है। और अभी मैं एक पेशेंट देख के आया हूँ, मेरे क्लिनिक पे लड़का काम करता है, उनके रिलेटिव हैं। तो अभी मैं पेशेंट कोरोना का देख के आ रहा हूँ, तो उसको ऑक्सीजन लगाई हुई है। उसको 5 दिन पहले मैंने कहा था कि ऑक्सीजन मंगवा के ऑक्सीजन लगाएं, घर पे ही इंशाल्लाह क्योर हो जाएगा। नहीं लगाई, तरीक़ाकार सही नहीं था। अब ऑक्सीजन लगा के बेहतरीन 10 मिनट 15 मिनट में वहाँ बैठा हूँ तो वो पेशेंट बेहतर होना शुरू हो गया है। तो ऑक्सीजन अगर घर में अवेलेबल है तो उसको लगाएं, उसका इस्तेमाल घर ले आएँ। और जो पेशेंट्स हैं जिनके सांस डिस्टर्बेंस होनी शुरू हो गई है वो करें। अच्छा, इसमें अब मेडिसिन्स कौन सी हैं। पहली जो होम्योपैथिक मेडिसिन है इसमें वो है एंटम टार्ट। 30 में इस्तेमाल करें। बहुत आला मेडिसिन है, सांस के लिए बहुत अच्छी दवाई है। वैसे ये बच्चों और बूढ़ों में इस्तेमाल होती है। आपको पता है ये जो वायरस है ये सबसे ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है बूढ़ों पे, या उन पे इफ़ेक्ट कर रहा है जिनको एलर्जी है, जिनको सांस का मसला है, जो एस्थमाटिक हैं, दमे के पेशेंट्स हैं, या पोलन एलर्जी जिसको है, या
नमूनिया जिनको हो के दोबारा सही हुए हैं उनको भी ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है ये। तो इस किस्म के जो पेशेंट्स हैं उनको चाहिए कि एंटम टार्ट का इस्तेमाल करें। पेशेंट्स की बात कर रहा हूँ, पहले दवाई खाने की बात नहीं कर रहा। तो एंटम टार्ट 30 में दिन में 4 दफ़ा इस्तेमाल करें, 5-5 कतरे ले लें। अगर कतरे नहीं हैं तो ग्लोब्यूल्स मिलते हैं, दाने मिलते हैं, वो आप बेहतर है कि किसी डॉक्टर के पास जाएं, वो आपको एंटम टार्ट 30 में ग्लोब्यूल फॉर्म में बना के दे देगा, वो इस्तेमाल करें। बहुत अच्छी, बहुत आला दवाई है। इसके बाद दूसरी दवाई है स्पॉन्जिया। सांस से रिलेटेड सारी दवाएं मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर सांस ख़राब हो गया है इस वायरस की वजह से, तो आप स्पॉन्जिया का एक ख़ास, आप पेशेंट से पूछेंगे तो जैसे स्पंज होता है उसके अंदर अगर उसको पकड़ के छोड़ा जाए तो उसमें से हल्की सी आवाज़, सूं की आवाज़ आती है और हवा आहिस्ता आहिस्ता निकलती है गीले स्पंज में से। तो उस तरह इस पेशेंट्स को ये फील होता है कि जैसे जकड़ गया है और सांस मुश्किल आ रहा है, तो उसमें स्पॉन्जिया दी जा सकती है। 30 में ही इस्तेमाल करें, 5 कतरे सुबह, 5 दोपहर और 5 शाम। शुआबे की इस्तेमाल कर लें, मसूद की इस्तेमाल कर लें, रैक्विज की इस्तेमाल कर लें, किसी भी कंपनी की इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी कंपनी का मैं इश्तिहार नहीं चलाना चाह रहा। इसके साथ आपने ऐसे पेशेंट्स देखे होंगे, ऐसे लोग देखे होंगे कि जो खाना जब आता है सामने तो खाने के अंदर नमक डालते हैं। वो अभी उन्होंने एक बुरकी भी नहीं ली खाने की, अभी सालन में से एक बुरकी भी नहीं ली और पहले ही नमक डालना शुरू कर देंगे। मेरे एक दोस्त हैं, कल आए हुए थे, वो भी इसी तरह इस्तेमाल करते हैं। तो उनकी दवाई बनती है, अगर उनको ये वायरस हो गया है, सांस का मसला हो गया है, तो उनको दवाई बनेगी नेट्रम म्योर। ठीक है, इसको 30 में इस्तेमाल करें, सुबह दोपहर शाम 5-5 कतरे इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह क्योर होगा। इसी तरह अगर बुखार है, साथ बुखार इसमें लाजमी होता है, खांसी हो जाती है, बुखार हो जाता है। खांसी के दौरान और बुखार हो गया, ठीक है, बुखार में आप बायोप्लासिजन नंबर 11 बुखार के लिए शुआबे का मिलता है, उसकी आप 6 टैबलेट सुबह, 6 दोपहर, 6 शाम और 6 रात को, यानी दिन में 4 दफ़ा लें, बुखार बिल्कुल जल्दी से ठीक हो जाएगा। इसके साथ अगर आपने दूसरी दवाई लेनी है तो पैनाडोल ले सकते हैं। मैं रोकता नहीं हूँ पेशेंट को, पैनाडोल 2 सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम आप ले सकते हैं, वो भी ठीक है। खांसी इसमें बहुत ज़्यादा होती है, सांस का मसला, अब ऑक्सीजन लगी हुई है फिर भी दवाई तो देनी है, या जिनको ऑक्सीजन नहीं लगी, अभी पॉजिटिव आ गया है ये प्रॉब्लम, ये वबा पॉजिटिव आ गई है, तो उनके लिए रैक्विज वालों का 8 नंबर है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला सिरप है, ठीक, जोटोसिन R8, बहुत आला है ये। इसके 2 चम्मच दिन में 4 दफ़ा पिए, खांसी दोबारा नहीं होगी, खांसी 2-3 दिन में वापस चली जाएगी। बहुत आला है ये। इस बीमारी में मैंने बहुत से पेशेंट्स को ये दिया जिनकी अभी जो ऑक्सीजन तक नहीं पहुंचे थे, जिनके लंग्स इतने अफेक्ट नहीं हुए थे कि उसमें प्रॉब्लम आती, तो ये बहुत आला सिरप है। इस सिरप के ये फ़ायदे हैं कि जैसे रात को खांसी आती है इन पेशेंट्स को, या लेटने से खांसी आती है, तो वो बड़ा अच्छा अफेक्ट करते हैं। अच्छा, बहुत से पेशेंट्स में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। दूसरी एक कंपनी है पिकाना कंपनी, पिकाना का ये सिरप है PK79। ये आप अगर इस्तेमाल करें, ये भी खांसी के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन इसका सिर्फ 1 चम्मच दिन में 4 दफ़ा इस्तेमाल करें, ये भी खांसी को बहुत जल्दी कवर करता है। तो बुखार को आप बायोप्लासिजन 11 से कवर करें, खांसी को इसके साथ कवर करें। अगर सांस का मसला आ रहा है तो स्पॉन्जिया का मैंने बताया, एंटम टार्ट का बताया और नेट्रम म्योर का बताया। कुछ पेशेंट्स ऐसे जिनको ट्यूबरकुलोसिस हो चुका था, पहले उन्होंने कोर्सेज किए जो एलोपैथिक वाले करवाते हैं,
उससे ठीक हो गए, या एस्थमिक पेशेंट हैं वो ठीक हो गए और बाद में ये वायरस उनको लग गया, उनको कौन सी दवाई लेनी चाहिए? ट्यूबरकुलिनियम 1 ml में शुआबे की इस्तेमाल करें। 5 कतरे एक दफ़ा लेके 15 मिनट के बाद फिर 5 कतरे लें और फिर 15 मिनट के बाद फिर 5 कतरे लें। अगर टीबी वाले पेशेंट और एस्थमिक पेशेंट्स जिनको दमा था वो ठीक हो गए, ये वायरस लग गया तो उनको ये सांस का प्रॉब्लम है तो वो 1 ml में 3 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे, 5-5 कतरे 15 मिनट के वक्फे से, ठीक है। उसके बाद यूज़ नहीं करना। उसके बाद आप सिम्टोमेटिकली चलेंगे। अगर सांस का प्रॉब्लम है तो वो स्पॉन्जिया देंगे, अगर रेशा पीले रंग का आ रहा है तो एंटमटाट देंगे। इसी तरह कुछ पेशेंट्स ऐसे हैं जिनके, बल्कि बहुत सारे पेशेंट्स टेस्टलेस हो गया, मुंह टेस्टलेस हो जाता है इससे, तो इस पे आजकल काफ़ी जोक्स भी आ रहे हैं। उस पे आप सबसे अच्छी जो दवाई है वो पल्साटीला है। पल्साटीला में सब्ज़ रंग का रेशा आता है और मुंह टेस्टलेस हो जाता है। पल्साटीला 200 में आप सुबह दोपहर शाम 2-2 ड्रॉप्स लें, उससे बेहतर होना शुरू हो जाएगा। पिछली वबा के दौरान आर्सेनिकम एल्बम का बड़ा चर्चा हुआ कि जी वो अगर ले ली जाए तो ये वायरस नहीं होगा, तो ऐसा नहीं है। हाँ, अगर बुखार है, मुंह खुश्क है और थोड़ी थोड़ी देर बाद थोड़ा थोड़ा पानी पीने को दिल कर रहा है, मुंह खुश्क है, थोड़ी थोड़ी देर बाद थोड़ा थोड़ा पानी, तो आर्सेनिकम एल्बम ली जा सकती है। वो बुखार को भी कवर करेगा, वो इस वायरस को भी कवर करेगा। अगर ज़्यादा अरसे के बाद ज़्यादा पानी पीने की ख्वाहिश है तो फिर ब्रायोनिया आ जाती है, ब्रायोनिया, ठीक है। और ब्रायोनिया की एक ख़ास अलामत ये भी है कि रात को सोया हुआ पेशेंट, उसकी ज़बान अंदर से ये फील होता है कि लकड़ी का टुकड़ा बन गया है, इतनी खुश्क हो जाती है ज़बान। वो ब्रायोनिया की बड़ी ख़ास सिम्टम है। इसी तरह इन पेशेंट्स को अगर नज़ला है, खांसी है, बुखार है और साथ टेस्टलेस भी हो गया है, लेकिन अगर मुंह के अंदर पानी आ रहा है, राल टपक रही है, तो फिर दवाई चेंज हो जाएगी। मरक साल देंगे हम, मरक साल। ये तो हो गई सारी दवाएं। अब मैं आपको 2-3 कहवे बता देता हूँ, वो आप दिन में 2 या 3 दफ़ा लें तो वो भी बड़ा बेहतरीन हो जाएगा। उसमें दालचीनी का कहवा है, सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं आप। सबसे अच्छा कहवा जो है वो अदरक का है। अदरक 1 इंच बाय इंच का लें, उसको 2-3 पीस करें, 1.5 गिलास पानी या 1.5 कप पानी उसको उबालें। जब 1 कप रह जाए तो उसका इस्तेमाल करें। इसको 2-3 दफ़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरक बहुत अच्छी चीज़ है लंग्स के लिए, फेफड़ों के लिए अदरक बहुत आला चीज़ है। तो मैंने कोशिश की है आज मुख्तसर वीडियो बनाने की। ये आप जिनको ये वायरस हो चुका है घबराने की ज़रूरत नहीं है। कोशिश करें फिर बच्चों को ना हो, बड़ों के पास आप लोग ना जाएं, ताकि वो प्यार तो आता है, ज़ाहिर है मिलने जाना पड़ता है, गले लगाने को दिल करता है, लेकिन कोशिश करें कि वायरस एक से दूसरे को ना हो। तो उसका हल है मास्क, हैंड सैनिटाइज़र और एक दूसरे से ना मिला जाए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।